Hello, this is lecture number 2 for the chapter area related to circles for the class 10th, and in this exercise we'll discuss about the area of the sector or the area segment and so on. Now first of all, discuss what is the sector and what is the segment. Now what is the sector? Sector is the area bounded by the two radii of the circle. So this is the minor sector. This is the sector because the area bounded by this two circle is this also this, and the area bounded by this two circles also this is a sector. This is known as the major sector. Major sector, and this is known as the arc of the circle. Arc, minor arc, or this is the major arc. So first of all, length of the arc of the circle. Length of arc of the circle I am taking as AB. Yeah, let the angle suspended by these two radii at the center be theta and the radius of the circle be r. So length of the arc is pi r theta upon 180 degrees. Pi r theta upon 180, you have to line it. The length of the arc of this AB and the perimeter of this or we discuss later on. So this is the length of the arc. Now after this we have the area of the sector. Let us say the radius of the circle sector be this and theta. So area of minor sector, the area of minor sector, I have taken this as a minor, this is the theta. So it is pi r square theta upon 360 is the area of the sector, minor segment, where theta is the angle bounded by the two radii of the circle. Now if you have to find the area of the major sector, this angle will be theta, the angle greater ho jayega, or you can find the area of the minor sector and subtract from the area of the circle, you will get the area of the major sector. So this is the area of the minor sector. Now perimeter of this sector. Now perimeter of this sector will be this length of the arc AB, length of the arc AB plus OA plus OB, that is the two radii, this is OA and OB. Now length of the arc we have already discussed, pi r theta upon 180 degree, ye length of the arc aata hai, pi r theta 180 or plus two radii, radii. So this is the perimeter of the sector. Now after that we have the segment. Now what is the segment? Segment is the area bounded by the chord and the circle. Area bounded by the chord and the circle. This is the minor segment and the remaining will be the major segment. So how can you find it? If you join its radii, now area of sector, this segment will be area of the sector minus the area of the triangle. So this is theta, this is r. Area of minor segment will be pi r square theta upon 360 sector ke area mein se 1 upon 2 r square sin theta is the area of this minor segment. And you have to find the area of the major segment. First of all, you find the area of this minor segment and subtract from the area of the circle, you will get the area of this major segment. तो आप पहले माइनर का ही निकालेंगे, उसके बाद सर्कल में से माइनस करें, यू विल गेट द एरिया ऑफ द मेजर सेगमेंट. सो दीज आर द सम फॉर्मुलेस व्हिच विल बी यूज्ड इन द सेकंड एक्सरसाइज ऑफ योर एनसीईआरटी बुक, दैट इज द एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर 1. व्हाट इट सेज दैट यू टू फाइंड द एरिया ऑफ द सेक्टर ऑफ रेडियस 6 सेंटीमीटर एंड द सेंट्रल एंगल इज 60 डिग्री. तो आपको जो सेक्टर का एंगल है वो गिवन है, इस तरह का फिगर है आपके पास, ये एंगल आपको 60 डिग्री गिवन है एंड द रेडियस इज 6. यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ दिस सेक्टर. तो वी नो दैट एरिया ऑफ द सेक्टर इज पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360 डिग्री. तो 22 अपॉन 7, रेडियस इज 6, थीटा इज 60 अपॉन 360 डिग्री. तो सिंपली फाइ इट, यू विल गेट दिस एरिया एज 132 अपॉन 7 सेंटीमीटर स्क्वायर इज द एरिया ऑफ दिस minor sector or simply a sector. In question number 2, what is says that in question number 2, find the area of the quadrant of a circle whose circumference. Now what is the quadrant of a circle? If you divide the circle into 4 equal parts, so this will be the
quadrant of the circle. This is the radius, and this is the center of the circle. You can easily find this area of this quadrant by using area of the circle divided by 4. या तो ये use करिए या फिर ये भी एक sector बना रहा है. Sector कितने degree का angle होगा ये? It will be equal to 90 degree. 90 degree का angle होगा अगर आप quadrant निकाल लें तो sector का area भी कहलाएगा वो. So you have to find the area of the क्वाड्रेंट हूज सर्कमफ्रेंस इज गिवन. तो सर्कमफ्रेंस हमें गिवन है सर्कल का 22, तो 2 पाई आर इज इक्वल टू 22, एंड इससे आपके पास रेडियस आ जाएगा सर्कल का, दैट इज 7 इंटू आर इज इक्वल टू 22. सो रेडियस इज कमिंग आउट टू बी 7/2. तो इस सर्कल का या क्वाड्रेंट का आपके पास क्या आ गया, दिस इज रेडियस आ गया और 90 डिग्री का एंगल होता है क्वाड्रेंट में. तो एक तरह से कितना हो गया, पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360 डिग्री. तो सिंप्लीफाई इट, 22/7, रेडियस आपका 7/2 का होल स्क्वायर, क्वाड्रेंट में 90 डिग्री का एंगल होता है अपॉन 360 डिग्री. सिंप्लीफाई इट, यू विल गेट द एरिया ऑफ दिस क्वाड्रेंट एज 77/8 सेंटीमीटर स्क्वायर. सिंप्लीफाई करिए, यू विल गेट द एरिया ऑफ दिस क्वाड्रेंट. क्वाड्रेंट का एरिया रेडियस हमें पता चल गया था, आप ये वाला फॉर्मूला करके भी निकाल सकते हैं एरिया ऑफ द क्वाड्रेंट. This is the question number 2. Now in question number 3, the length of the minute hand of the clock is 14. तो minute hand of the clock एक तरह से circle का radius ही माना जाता है, that is 14 centimeter. You have to find the area swept by the minute hand in 5 minutes. तो 5 minute बाद minute hand की सुई यहाँ जाएगी, तो it will form a sector. तो ये center पर angle कितना बनता है. Now we know that the angle made by the minute hand of the clock, minute hand मेक 6 degree एट सेंटर ऑफ क्लॉक इन 1 मिनट. मिनट हैंड का क्लॉक, मिनट हैंड जो है सेंटर पर 6 degree का एंगल बनाता है 1 मिनट में, बिकॉज द सर देर आर 360 degree एंगल एट द सेंटर ऑफ द सर्कल एंड इट इज डिवाइडेड इंटू 60 parts. सो द एंगल मेड बाय द मिनट हैंड एट द सेंटर ऑफ द सर्कल इन 1 मिनट इज इक्वल टू 6 degrees. सो देयर फोर इन 5 मिनट्स the theta will be equal to 6 into 5, that is 30 degree angle made by the minute hand of the clock in 5 minutes. So area swept will be equal to area of the sector, that is pi r square theta upon 360 degree, and the radius will be 14. So 22 into radius will be 14, theta is 30 upon 360. So this is the area swept by the clock in 5 minutes. So it coming out to be 154 upon 3 centimeter square is the area bounded by this minute hand of the clock in 5 minutes. Sector ka area banega ye. It will swept a sector. So in question number 3 it is. Question number 4, a chord of a circle of radius 10 subtend a right angle at the center. Chord of a circle subtend right angle at the center. तो हमें theta कितने degree के लिए 90 degree दे रखा है, अगर हम theta ले लें. And radius कितना है इसका, 10 centimeter है. Radius is 10 centimeter. You have to find the area of the corresponding minor segment. ये minor segment का area निकालना है. And major sector. Major sector मतलब ये वाला area निकालना है आपको. तो पहले हम area of this minor segment निकाल लें. क्या होता है, पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360 माइनस 1/2 आर स्क्वायर साइन थीटा. हमने इसको आपको फॉर्मूला बताया दिया, या परपेंडिकुलर ड्रॉ कर, ये राइट एंगल ट्राइंगल है तो राइट एंगल ट्राइंगल का एरिया हाफ बेस इनटू हाइट करके भी निकाल सकते हैं. तो 22/7, रेडियस 10 है, थीटा 90 डिग्री है अपॉन 360 डिग्री, माइनस 1/2 रेडियस 10 और साइन, साइन कितना 90 डिग्री. यू नो दैट द वैल्यू ऑफ साइन 90 इज हाउ मच, 1. So when you calculate it, you are getting this area as जो आपका area आ रहा है, it is coming out to be 28.5 centimeter square, area of this minor segment. Pi r square theta upon 360, sin 91 होता है, 100/250, simplify, ये 4 से cancel हो जाएगा, 100/425 into this, simplify 28.5. So this is the area of the minor segment. आपको area of major sector भी निकालना है, area of major sector. तो या तो आप डायरेक्टली ये वाला एंगल निकाल लीजिए, 360 माइनस दिस 90, दैट इज 270, एंड एरिया ऑफ द मेजर सेक्टर आ जाएगा. और या फिर एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकालने के लिए आप एरिया ऑफ सर्कल में से क्या माइनस कर लो,
एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, एरिया ऑफ माइनर सेक्टर तो ये आ जाएगा माइनर सेक्टर, ये वाला है आपका ये। तो सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है और सेक्टर का एरिया पाई स्क्वायर थीटा अपॉन 360। तो 22 अपॉन 7 रेडियस आपका 10 है, 22 अपॉन 7 रेडियस आपका 10 है, थीटा यहाँ पर 90 डिग्री का है सेक्टर का अपॉन 360 डिग्री, इस तरह से निकाल लीजिए एंड यू विल गेट दिस एरिया ऑफ द मेजर सेक्टर एज 335.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, दूसरा तरीका था, आप मेजर सेक्टर का एरिया निकाल लो, थीटा यहाँ पर 360 माइनस 90 डिग्री करके आपके पास आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ था ये एक्सरसाइज सेकंड का। नाउ इन क्वेश्चन नंबर फाइव व्हाट इज सेज दैट, इन क्वेश्चन नंबर फाइव इन ए सर्कल ऑफ रेडियस 21, रेडियस आपका सर्कल का 21 है, सबस्टेंड एन एंगल ऑफ 60 डिग्री, 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, दिस द एंगल ऑफ 60 डिग्री एंड रेडियस इज 21 सेंटीमीटर एट द सेंटर, फाइंड द लेंथ ऑफ द आर्क, एक दो लेंथ ऑफ द आर्क पता लगाना है, रेडियस कितना है 21 सेंटीमीटर है, थीटा यहाँ पर हमें गिवन है 60 डिग्री, ये 60 डिग्री का एंगल गिवन है, तो लेंथ ऑफ द आर्क का डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पता है, लेंथ ऑफ द आर्क आई एम कॉलिंग इट ए बी, क्या फॉर्मूला बताया था, लेंथ ऑफ द आर्क ऑफ ए बी, ये हमने फॉर्मूला करा था पाई आर थीटा अपॉन 180 डिग्री। तो 22 अपॉन 7, रेडियस 21 है, एंगल आपका 60 डिग्री है अपॉन 180 डिग्री, दिस द लेंथ ऑफ द आर्क, जब आपको सॉल्व कर रहे हैं यू आर गेटिंग दिस एज 22 सेंटीमीटर, कितने से आ जाएगा 3, ये आपका 21 7 7 यू विल गेट 22 सेंटीमीटर पाई आर थीटा अपॉन 180 डिग्री। उसके बाद सेकंड पार्ट में आपके पास पूछा जा रहा है यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ द सेक्टर, तो सिंपल एरिया ऑफ द सेक्टर कितना है, सिंपल एरिया ऑफ द सेक्टर, सेक्टर का मतलब आपको यहाँ पर माइनर ही निकालना है, जो एंगल है उसके अकॉर्डिंग ही आपको निकालना है थीटा डिग्री वाला ही, तो 22 अपॉन 7, 21 का स्क्वायर, एंगल इज 60 अपॉन 360, तो ये 6 से कैंसिल हो जाएगा, सिंप्लीफाइड यू आर गेटिंग द एरिया ऑफ दिस सेक्टर एज 231 सेंटीमीटर स्क्वायर, दिस इज द एरिया ऑफ द माइनर सेगमेंट और सेक्टर सॉरी। Now after that you have to find the area of this segment also, segment का area निकालना है, area of minor segment कितना बताया था pi r square theta upon 360 minus 1 upon 2 r square sin theta, ये है 22 upon 7, radius आपका 21 है, angle 60 है, 360 minus 1 upon 2 r 21 है, sin 60 degree है, you know the value of sin 60, तो 22 अपॉन 7, 21 इंटू 21, ये 60 से 6 कैंसिल हो जाएगा, दैट इज 441 और साइन 60 इज रूट 3/2, सिंप्लीफाइड टू योर ओन टाइम, टेक योर ओन टाइम टू डू दिस कैलकुलेशन, यू विल गेट दिस एरिया एज 231 माइनस 441 रूट 3 अपॉन 4 सेंटीमीटर स्क्वायर, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करके आप रूट 3 की वैल्यू यू नो इट 1.732 रख करके आप एरिया ऑफ दिस माइनर सेगमेंट निकाल सकते हैं। सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 5। नाइन क्वेश्चन नंबर 6, इट सेज दैट द कॉर्ड ऑफ ए सर्कल ऑफ रेडियस 15, कॉर्ड ऑफ ए सर्कल ऑफ रेडियस 15, तो रेडियस आपका 15 गिवन है, सबस्टेंड एन एंगल 60 डिग्री एट द सेंटर, 60 डिग्री का एंगल बन रहा है सेंटर पर, तो रेडियस आपके पास 15 डिग्री सेंटीमीटर है, सेंट्रल एंगल आपको 60 डिग्री है, फाइंड द एरिया ऑफ द कॉरस्पॉन्डिंग माइनर एंड द मेजर सेगमेंट, तो पहले हम माइनर ही निकालेंगे, तो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट यू नो दैट अगेन वी हैव डन इन द अर्लियर क्वेश्चन पाई स्क्वायर थीटा अपॉन 360 माइनस 1 अपॉन 2 आर स्क्वायर साइन थीटा, तो 22 अपॉन 7 रेडियस इज 15 एंगल इज 60 अपॉन 360 माइनस 1 अपॉन 2 आर स्क्वायर साइन 60, यू नो द वैल्यू ऑफ साइन 60 एज रूट 3/2, तो ये आ जाएगा 22 अपॉन 7, 225 अपॉन कैंसिल होने पर ये 6 माइनस 1 अपॉन 2, 225 इंटू रूट 3/2। नाउ दिस इज द एरिया ऑफ द माइनर सेगमेंट, यू विल गेट, यू पुट द वैल्यू ऑफ रूट 3 एज 1.732 एंड द कमिंग आउट टू बी 20.43 सेंटीमीटर स्क्वायर इज द एरिया ऑफ द माइनर सेगमेंट। टू कैलकुलेट दिस एरिया ऑफ द मेजर सेगमेंट यू सब्ट्रैक्ट दिस एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट फ्रॉम द एरिया ऑफ द सर्कल, तो एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट, एरिया ऑफ द मेजर सेगमेंट विल बी एरिया ऑफ सर्कल माइनस एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, माइनर सेगमेंट के एरिया में से आप माइनस कर लीजिए, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है और ये अपने 20.43
43 निकाला है, आर की वैल्यू 15 है, व्हेन यू कैलकुलेट दिस यू विल गेट दिस वैल्यू एज 706.5 20.43. तो दिस विल बी द एरिया आर 686.06 सेंटीमीटर स्क्वायर विल बी द एरिया ऑफ दिस मेजर सेगमेंट. तो सर्कल के एरिया में से आप माइनर सेगमेंट का एरिया जब माइनस सब्ट्रैक्ट करेंगे यू विल गेट द एरिया ऑफ द मेजर सेगमेंट. ओके, विल कंटिन्यू द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू.